Good morning, students. Today we will do chapter 5, lines and angles. But before doing the chapter, we will study some basic point regarding chapter 5. First है हमारे complementary angles. Complementary angles. Complementary angles क्या होते हैं हमारे? When the sum of two angles is 90 degree, they are called complementary angles. When the sum of two angles is 90 degree, जब दो angle का sum क्या होता है? 90 degree होता है. दो angles को जब हम add करते हैं और उनको plus करके 90 degree आ रहा है, it means they are complementary angles. For example, one angle is of 30 degree and one angle is of 60 degree. अगर मैं इनको plus करती हूँ तो क्या answer आएगा? 90 degree. It means these are complementary angles. अब second point जो आपको complementary angles में notice करना है, that is कि complementary angle में जब हम plus करते हैं, दो angles को plus करते हैं, तो हमारा 90 degree angle आता है. तो ये दोनों ही जो angles हैं, ये दोनों जो angles हैं, जिनको plus करके हमारा answer 90 degree आ रहा है, ये दोनों angle क्या होते हैं? Acute angles होते हैं. Acute angle मतलब less than 90 degree होते हैं. Okay, the two acute angles make complementary angles. Second, supplementary angle. When the sum of two angles is 180 degree, कि जब दो angles का sum 180 degree होता है, तो they are called supplementary angles. जैसे एक angle यहाँ मेरे पास 60 degree का है, और एक angle 120 degree का है. अगर मैं इन दोनों angles को add करती हूँ, 60 plus 120 equal to 180 degree. तो ये दोनों angle मिलके कौन से angles बना रहे हैं? Supplementary angles बना रहे हैं. अब इसके बारे में भी एक जो हमको point याद रखना है, कि first point इसमें क्या है, कि जब supplementary angles बनते हैं, तो उसमें एक angle क्या होता है? Acute और एक angle obtuse होता है. दोनों obtuse angle होंगे, तो हमारे supplementary angles नहीं बनेंगे. या दोनों acute angle होंगे, तब भी हमारे supplementary angles नहीं बनेंगे. दोनों acute से भी supplementary angles नहीं बनेंगे, दोनों obtuse से भी supplementary angles नहीं बनेंगे. Supplementary angles बनाने के लिए एक angle क्या होना चाहिए? Acute होना चाहिए और एक angle obtuse होना चाहिए. या फिर both can be right angle. अगर दोनों angles right होंगे, मतलब दोनों angle 90 degree के होंगे, तब जो है ये हमारे कौन से angles बनेंगे? Supplementary angle. Right angle मतलब 90 degree के, 90 degree plus 90 degree is equal to 180 degree. Obtuse angle मतलब more than 90 degree. ये दो points हमने किए, कौन कौन से point? Complementary angle and supplementary angle. Complementary angle में दोनों angle का sum 90 degree और supplementary angle में दोनों angle का sum 180 degree. Next, adjacent angle. तो adjacent angle, two angles are called adjacent angle. दो angle हमारे adjacent angle होते हैं, if they have common arm. अगर उनकी एक common arm, common vertex, और उनका vertex भी क्या है? Common है, यानी कि जिस point पे वो बने हुए हैं, वो common point है. And do not overlap each other, कि एक दूसरे को overlap नहीं करेंगे, एक दूसरे के साथ साथ होंगे, एक दूसरे के ऊपर नहीं. कि जैसे अब angle 1 and angle 2, ये हमारे क्या है? Adjacent angle. Angle 1 और angle 2 देखो, इसको मैं name देती हूँ A, B, C and D. Angle 1 and angle 2 हमारे कौन से angles है? Adjacent angle. कैसे? 1 और 2 में common arm क्या होगी हमारी? हमारी BC. Common vertex P और do not overlap each other. ये एक दूसरे के ऊपर लैप नहीं कर रहे, एक दूसरे के साथ साथ हैं. We can say they are good neighbors. Angle 1 and angle 2 साथ साथ हैं. Okay, अब जैसे पहले थे angle 1 and angle 2 are not adjacent. अब ये adjacent क्यों नहीं है? Angle 1 और angle 3 जो है, वो हमारे adjacent angle क्यों नहीं है? क्योंकि जो angle 3 है, angle 3 क्या कर रहा है? Angle 1 को overlap कर रहा है, वो उसके ऊपर lapping कर रहा है, इसलिए angle 1 और 3 adjacent angles नहीं है.
एडजेसेंट एंगल के लिए क्या जरूरी है कि वो एंगल साथ साथ होने चाहिए. कैसे होने चाहिए? साथ साथ. ऐसे एंगल टू एंड एंगल थ्री आर नॉट एडजेसेंट. अभी इसकी वही बात है, जो टू और थ्री एडजेसेंट क्यों नहीं है, क्योंकि जो थ्री है वो टू के ऊपर ओवरलैप कर रहा है, वो उसके ऊपर चढ़ा पड़ा है. हम ये कह रहे थे उसके ऊपर चढ़ा पड़ा है, तो चढ़ना नहीं है, साथ साथ होना. तो एडजेसेंट एंगल के लिए क्या होना चाहिए? कॉमन वर्टेक्स, कॉमन आर्म, डू नॉट ओवरलैप ईच अदर. एक दूसरे को चढ़ेंगे नहीं, साथ साथ. गॉट इट? नेक्स्ट, लीनियर पेयर. लीनियर पेयर, इफ द सम ऑफ टू एडजेसेंट एंगल इज 180 डिग्री देन दे आर कॉल्ड लीनियर पेयर. अगर दो एडजेसेंट एंगल का सम क्या होता है? 180 डिग्री. अब देखो लीनियर पेयर में एक बात आई, एडजेसेंट एंगल, यानी कि जो लीनियर पेयर है वो उसके लिए क्या होना जरूरी है कि उनके लिए एडजेसेंट एंगल होना जरूरी है, यानी कि वो साथ साथ बनेंगे. कैसे बनेंगे? साथ साथ. तो जब दो एडजेसेंट एंगल का सम 180 डिग्री हो जाता है तो उन्हें हम क्या कहते हैं? लीनियर पेयर. और 180 डिग्री का एंगल कहाँ बनता है? स्ट्रेट लाइन के ऊपर. कहाँ बनता है 180 डिग्री का एंगल? स्ट्रेट लाइन. अभी मैंने यहाँ एग्जांपल दिया, एंगल वन एंड एंगल टू आर लीनियर पेयर. अभी ये स्ट्रेट लाइन के ऊपर बना हुआ है और वन और टू कैसे एंगल्स हैं? एडजस्ट हैं. और देखो इसकी एक पे चाल और है, हाफ सर्कल बन जाएगा. क्या बनेगा? हाफ सर्कल. हाफ सर्कल अगर आपका बन रहा है तो एक मीन ये क्या है? आपके लीनियर पेयर. उसके बाद यहाँ पर मैंने एक और एग्जांपल लिया, थ्री और फोर, एंगल थ्री एंड एंगल फोर आर नॉट लीनियर. अब ये लीनियर क्यों नहीं है? एक तो स्ट्रेट लाइन के ऊपर नहीं है. स्ट्रेट लाइन अगर आगे तक जाके बनती तब तो हम कहते हैं स्ट्रेट लाइन है. और दूसरा देखो, आधा तक क्या बन रहा है? कोई नहीं बन रहा आधा तक. तो ये हमारे एडजस्टेड एंगल तो हैं लेकिन लीनियर पेयर नहीं है, क्योंकि लीनियर पेयर जो है वो हमेशा कैसे बनता है? स्ट्रेट लाइन के ऊपर. जिस पे बनता है उसके दोनों पॉइंट्स किसको टच करते हैं? स्ट्रेट लाइन. यहाँ पर एक पॉइंट तो देखो स्ट्रेट लाइन को टच कर रहा है लेकिन दूसरा पॉइंट स्ट्रेट लाइन को टच नहीं कर रहा है, तो ये हमारे लीनियर पेयर नहीं है. ओके, वर्टिकल ऑपोजिट एंगल. अब वर्टिकल ऑपोजिट एंगल व्हेन टू लाइंस इंटरसेक्ट ईच अदर, कि जब दो लाइंस एक दूसरे को कट करती हैं देन वर्टिकल ऑपोजिट एंगल्स आर फॉर्म. तो कौन से एंगल्स बनते हैं? वर्टिकल ऑपोजिट एंगल्स बनते हैं. देन वर्टिकल ऑपोजिट एंगल्स आर फॉर्म, कि जब दो लाइंस एक दूसरे को कट करती हैं तो हमारे वर्टिकल ऑपोजिट एंगल फॉर्म होते हैं. एंड दीज एंगल्स आर इक्वल, और ये एंगल क्या होते हैं? इक्वल. अब देखो यहाँ मैंने फिगर बनाई है, ए बी और सी डी कहाँ कट कर रहे हैं? ओ पॉइंट पे कट कर रहे हैं. तो हमारे चार एंगल्स बने हैं, एंगल वन, एंगल टू, एंगल थ्री एंड एंगल फोर. एंगल वन, एंगल टू, एंगल थ्री एंड एंगल फोर. तो अब जब एंगल वन और वन का वर्टिकल ऑपोजिट एंगल कौन सा बनेगा? जो इसके सामने है, ऑपोजिट. वर्टिकल ऑपोजिट, ऑपोजिट वर्ड आया मतलब जो एंगल सामने बन रहा है. तो वन के सामने कौन सा एंगल बना है मेरा? एंगल वन इज इक्वल टू एंगल थ्री. और फोर के सामने कौन सा एंगल बना है मेरा? टू. एंगल टू इज इक्वल टू एंगल फोर. अब पता लगा मेरा आपको इसमें कि जब दो लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं तो हमारे वर्टिकल ऑपोजिट एंगल्स बनते हैं, और ये एंगल्स क्या होते हैं? इक्वल. कोई भी मैं एंगल लूंगी और उसके सामने वाला एंगल देखूंगी तो वो मेरे क्या बन जाएंगे? वर्टिकल ऑपोजिट ऑपोजिट एंगल. अब इसी में से मैं आपको लीनियर पेयर भी बताती हूँ कैसे बनता है. तो इसी के अंदर मैं आपको लीनियर पेयर बता रही हूँ. लीनियर पेयर देखो, लीनियर पेयर के लिए आपको क्या बताई थी अभी मैंने पीछे, जो आपको बताया है अभी पीछे बताया है कि पहली बात तो वो एंगल एडजस्टेड होना चाहिए. क्या होने चाहिए? एडजस्टेड. और दूसरा स्ट्रेट लाइन पर बनने चाहिए. किस पर बनने चाहिए? स्ट्रेट लाइन. आप किसी भी एक स्ट्रेट लाइन को ले लो, किसी भी एक स्ट्रेट लाइन को लो, उसके दोनों तरफ आपके क्या बनेंगे? लीनियर पेयर. मान लो मैंने ए बी को ले लिया है. किसको ले लिया है? ए बी. अब देखो ए बी को देखो, सिर्फ ए बी के इस तरफ एंगल बन रहे हैं, राइट की तरफ ए बी के. ये देखो मैं इसको कर भी रही हूँ आपको ताकि पता लग जाए. ए बी के राइट की तरफ एंगल वन प्लस एंगल टू इज इक्वल टू 180.
की तरफ देखो लेफ्ट, एंगल 3 प्लस एंगल 4 इज इक्वल टू 180। ये आपके लिए अभी मैंने एपी लाइन पे बनाए थे, अब मैं सीडी पे बनाती हूँ। किस पे बनाती हूँ? सीडी पे। देखो मैं मार्किंग कर रही हूँ ताकि आप लोगों को समझ आ जाए। सीडी पे ऊपर की तरफ देखो, ये सीडी लाइन बनी है मेरी, इसमें ऊपर की तरफ कौन सा एंगल बना? एंगल 1 प्लस एंगल 4 इज इक्वल टू 180 डिग्री। और नीचे की तरफ एंगल 2 प्लस एंगल 3 इज इक्वल टू 180 डिग्री। हमारे इस तरह से वर्टिकल ऑपोजिट के साथ साथ कौन से एंगल बन गए? लीनियर पेयर भी बन गए हैं। फाइंड द कॉम्प्लीमेंट ऑफ द फॉलोइंग एंगल्स। अब हमें इनके कॉम्प्लीमेंट निकालना है। तो हमने जैसे फोर्थ चैप्टर में किया था, जो चीज हमको फाइंड आउट करनी होती है उसको लेट करते हैं। तो लेट करते हैं, लेट कॉम्प्लीमेंट एंगल। कॉम्प्लीमेंट है तो हमने इक्वल टू क्या रख दिया? 90 डिग्री। अगर सप्लीमेंट होता तो सप्लीमेंट्री होते तो क्या रखते हैं? इक्वल टू 180 डिग्री। फाइंड द सप्लीमेंट ऑफ ईच ऑफ द फॉलोइंग एंगल। अब हमें ये एंगल दिए हुए हैं और इसके हमें कौन से एंगल निकालने हैं? सप्लीमेंट एंगल निकालना है। तो लेट करेंगे लेट सप्लीमेंट एंगल Let first complement angle.
equal to x, सेकेंड कॉम्प्लीमेंट एंगल इज इक्वल टू x, इक्वल है ना, तो दोनों हमने x x लेते हैं. अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, अब जब भी कॉम्प्लीमेंट्री एंगल दिए हुए हैं तो इनका सम कितना होता है, 90 डिग्री. x प्लस एक्स इज इक्वल टू 90 डिग्री, 2x इज इक्वल टू 90 डिग्री, x इज इक्वल टू 90 बाई 2, 45, x इज इक्वल टू 45. द एंगल विच इज इक्वल टू इट्स कॉम्प्लीमेंट is 45 degree. हमारा आंसर. फाइंड द एंगल विच इज इक्वल टू इट्स सप्लीमेंट. ये भी वैसे ही समय जैसा हमने अभी भी किया है कॉम्प्लीमेंट वाला, उसमें भी हमने x लेट किया था, इसमें भी हम x लेट करेंगे. सिर्फ डिफरेंस क्या है कि वहाँ पे हमने x प्लस एक्स इक्वल टू 90 किया था, यहाँ सप्लीमेंट है तो x प्लस एक्स इक्वल टू 180 करेंगे. लेट फर्स्ट सप्लीमेंट एंगल इक्वल टू एक्स, सेकेंड सप्लीमेंट एंगल वो भी क्या हो जाएगा एक्स. अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन एक्स प्लस एक्स इज इक्वल टू 180 डिग्री, 2x इज इक्वल टू 180 डिग्री, x इज इक्वल टू 180 डिग्री बाय लेट टू 90 degree. The angles which is equal to its supplement is 90 degree. This is the answer. आपको supplement में क्या करना है, प्लस करके 180 लेना है और कॉम्प्लीमेंट में प्लस करके 90 लेना है. ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पेपर में, सप्लीमेंट या कॉम्प्लीमेंट में से एक एंगल, एक जो क्वेश्चन है वो पेपर में ज़रूर आता है. क्वेश्चन नंबर 6, एंगल 1 एंड एंगल 2 आर सप्लीमेंट्री एंगल. एंगल 1 और एंगल 2 जो है वो हमारे सप्लीमेंट्री एंगल हैं. एंगल 1 इज डिक्रीज, एंगल 1 को क्या कर दिया गया है, कम कर दिया. वर्ड चेंज शुड टेक प्लेस इन एंगल 2 सो दैट बोथ द एंगल स्टिल रिमेन सप्लीमेंट्री. तो एंगल 2 में क्या चेंज होगा कि दोनों एंगल अभी भी सप्लीमेंट्री बनेंगे. अगर आप एंगल 1 को डिक्रीज करोगे तो इफ एंगल 1 इज डिक्रीज देन एंगल 2 विल इंक्रीज. तो एंगल 2 क्या कर जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा. So that both angles remain supplementary. अगर हम एक एंगल को कम करेंगे तो दूसरा एंगल इंक्रीज करेगा ताकि वो सप्लीमेंट्री बने. देखो जैसे 1 प्लस 2 आपका 180 डिग्री है, 1 आपका मान लीजिए 100 डिग्री है और एंगल 2 जो है वो आपका क्या है 80. तो 100 और 280, हमें लेट कर, मैं आपको समझाने के लिए ये आपको ऐसे नहीं करना है, सिर्फ आपको समझाने के लिए बता रही हूँ. एंगल 1 जो है मेरा क्या था 100 और एंगल 2 जो था वो मेरा क्या था 80. तो दोनों का मैंने प्लस किया तो क्या है 180. अब क्वेश्चन में वो क्या कर रहे हैं, एंगल 1 को डिक्रीज करते हैं. मान लीजिए एंगल 1 को डिक्रीज करके मैंने 70 डिग्री कर दिया, कितना डिग्री कर दिया 70, लेकिन मुझे अपनी सम कितना चाहिए 180 चाहिए. तो एंगल 2 कितना हो जाएगा 180 माइनस 70 110 डिग्री. यानी कि अगर हम एक एंगल को कम करेंगे तो दूसरा एंगल क्या कर जाएगा, बढ़ जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा, ताकि वो एंगल्स हमारे सेम रहे. तो कुछ भी टर्म हो सकता है, यहाँ हमें सप्लीमेंट्री कहा था इसलिए हमारा टोटल क्या था 180. ओके स्टूडेंट, क्लियर हो गया आपको ये वाला क्वेश्चन. कैन टू एंगल बी सप्लीमेंट्री इफ बोथ ऑफ देम आर एक्यूट. भाई मैंने आपको जो सप्लीमेंट्री एंगल्स की डेफिनेशन लिखवाई थी तो मैंने आपको बताया था
कि सप्लीमेंट्री एंगल में हमारे दो कंडीशन होती हैं, या तो एक पहली कंडीशन पे क्या होता है कि एक एंगल एक्यूट होता है और एक एंगल ऑब्ट्यूज होता है, ना तो इसमें दोनों एंगल एक्यूट हो सकते हैं ना ही दोनों एंगल ऑब्ट्यूज हो सकते हैं, मतलब ना तो हमारा ये वाला ऑप्शन हो सकता है ना ही हमारा ये वाला ऑप्शन। सेकेंड मैंने इसमें आपको कंडीशन क्या बताई थी कि दोनों एंगल अगर राइट हो तब भी हमारे कौन से एंगल्स बन जाते हैं, सप्लीमेंट्री एंगल बन जाते हैं, तो टू एंगल भी सप्लीमेंट्री इफ बोथ ऑफ देम आर राइट एंगल्स, अगर दोनों राइट एंगल्स होंगे तो हमारे कौन से एंगल्स बनेंगे, सप्लीमेंट्री एंगल्स बनेंगे। क्वेश्चन नंबर एट, एन एंगल इज ग्रेटर देन 45, एन एंगल इज ग्रेटर देन 45 डिग्री, इट्स कॉम्प्लीमेंट्री एंगल विल बी। अब क्वेश्चन नंबर एट में हमें दिया हुआ है एन एंगल इज ग्रेटर देन 45 डिग्री, एक एंगल जो है वो 45 डिग्री से बढ़ा है, तो इसका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल जो है वो ग्रेटर देन 45 होगा या इक्वल टू 45 होगा या फिर लेस देन 45, तो इट्स दैट इट्स कॉम्प्लीमेंट्री एंगल विल बी लेस देन 45 डिग्री, कि इसका जो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है वो 45 डिग्री से लेस होगा। मैं आपको एक एग्जांपल समझा रही हूँ, वो पहला स्लाइड में उसने क्या कहा, एन एंगल इज ग्रेटर देन 45 डिग्री, तो लेट्स ये आपको समझने के समझाने के लिए सिर्फ मैं बता रही हूँ, आपको इसको नोट नहीं करना है, तो लेट हमने क्या लेट एंगल इक्वल टू 50 डिग्री, तो सेकेंड एंगल हमारा क्या हो जाएगा, अभी मैं लिख रही हूँ इज इक्वल, अब यहाँ पे कौन सा वर्ड आया कॉम्प्लीमेंट्री, तो कॉम्प्लीमेंट्री के लिए दोनों एंगल का सम कितना होना चाहिए 90, अब सेकेंड एंगल क्या आ जाएगा 90 माइनस 50 40, तो अगर एंगल हमारा 45 से बड़ा है तो इसका जो दूसरा एंगल आएगा वो क्या होगा 45 से बड़ा, अगर ये एंगल 45 से स्मॉलर होता तो दूसरा एंगल क्या होता 45 से ग्रेटर आता, और अगर ये 45 डिग्री की होता तो दूसरा एंगल भी क्या आता 45 डिग्री, ठीक है, ग्रेटर है तो दूसरा लेस हो जाए, जैसे मैं भी पिछले वाले क्वेश्चन में एक में किया था कि अगर एक एंगल को हम इंक्रीज कर रहे थे तो दूसरा एंगल क्या होगा सर डिक्रीज, सेम इसमें भी चीज़ आना चाहिए, अगर एक एंगल ग्रेटर है तो दूसरा एंगल क्या होगा लेस, अगर एक एंगल लेस है तो दूसरा एंगल क्या होगा ग्रेटर, ठीक है, और अगर इक्वल है तो दूसरा एंगल भी क्या हो जाएगा इक्वल हो जाएगा, गॉट इट। हाँ जी, इन द एडजॉइनिंग फिगर, ये आपको फिगर दी हुई है, इज एंगल वन एडजेसेंट टू एंगल टू, हमको ये देखना है कि एंगल वन और एंगल टू एडजेसेंट है या नहीं, अभी हमने एडजेसेंट एंगल की डेफिनेशन की थी, एडजेसेंट एंगल कौन से होते हैं जो बिल्कुल साथ साथ होते हैं, कॉमन वर्टेक्स होता है, कॉमन आर्म होती है और ओवरलैप नहीं करते, तो वन और टू क्या है आपके साथ साथ ही है, तो यस वन और टू हमारे कौन से एंगल हैं एडजेसेंट एंगल, ठीक है, हमारी सारी कंडीशंस पूरी हो रही है, ओवरलैप भी नहीं कर रहे हैं, साथ साथ है, कॉमन वर्टेक्स कॉमन आर्म। उसके बाद नेक्स्ट एंगल ए ओ सी, एंगल ए ओ सी मेरा ये बराबर है ए ओ सी, दिस वन एंगल ए ओ सी पूरा वन और टू को मिला एडजेसेंट टू एंगल ए ओ ई, ए ओ सी वन बना और ए ओ ई ये पूरा है, तो ये एडजेसेंट एंगल है नो, क्योंकि इसमें जो ए ए ओ ई एंगल है वो ए ओ सी के ऊपर चढ़ा पड़ा है, उसको ओवरलैप कर रहा है, तो ये नो, इसका रीजन क्या है, क्योंकि ए ओ सी इज ओवरलैपिंग एंगल ए ओ सी, एंगल ए ओ ई इज ओवरलैपिंग एंगल ए ओ सी। उसके बाद नेक्स्ट अब इसको हटा रही हूँ ताकि थोड़ा मैं अच्छे से समझ आए, नेक्स्ट वन एंगल सी ओ ई, सी ओ ई ये मेरा ये वाला एंगल है, सी ओ ई एंड एंगल ई ओ डी, सी ओ ई एंड एंगल ई ओ डी, सी ओ डी एंड ई ओ डी फॉर्म है लीनियर पेयर, ये भी लीनियर पेयर फॉर्म नहीं करते क्योंकि लीनियर पेयर के लिए हाफ सर्कल बनना चाहिए
और सबसे पहली बात क्या है जिंदल पेयर के लिए, एडजस्टेड एंगल होने चाहिए। कौन से एंगल होने चाहिए हमारे? एडजस्टेड एंगल होने चाहिए। तो जो हमारे सी ओ ई है और ई ओ डी, सबसे पहली बात तो ये एडजस्टेड एंगल ही नहीं बन रहे। कैसे नहीं बन रहे हैं? क्योंकि जो आपका ये ओवरलैपिंग एंगल आ गया, कौन सा एंगल आ गया आपका? ओवरलैपिंग एंगल। तो ओवरलैप करें तो ये आपके लीनियर पेयर नहीं बनेंगे, बिकॉज दीज आर नॉट एडजस्टेड एंगल। और दूसरा, हाफ सर्कल भी नहीं बन रहा है, इधर से ये बन रहा है और इधर से ये बन रहा है, ओवरलैप कर रहा है। उसके बाद एंगल बी ओ डी एंड एंगल डी ओ ए, अब एक बच्चे को बता रही हूँ, बाकी हमारे आप पास कौन से एंगल बच गए? 5, और 5 के ऑपोजिट दो एंगल बन रहे हैं, तो 5 के वर्टिकल ऑपोजिट एंगल ये दोनों होंगे, ठीक है। व्हाट इज वर्टिकल ऑपोजिट एंगल ऑफ एंगल 5? तो इक्वल टू एंगल 2 प्लस एंगल 3। ये छोटी सी जो लाइन है उसको भूल जाते हैं हम, छोटी लाइन को भूल के पूरा का पूरा जो बनेगा वो आपका वर्टिकल ऑपोजिट एंगल बनेगा, ठीक है। आपको बेटा ये बहुत ध्यान से करना है, बिल्कुल न्यू टॉपिक है आप लोगों के लिए, और अभी इसको आप 7th क्लास में कर रहे हो, 9th क्लास में भी आपके ये बहुत काम है। इसको आपको क्रैमिंग नहीं करनी है, बिल्कुल समझ के करना है आपको इसको। जो इसकी रेस्ट एक्सरसाइज है वो मैं आप लोगों को कल करवाऊँगी, आप इसी को अच्छे से रिवाइज कीजिए, ताकि आप इसको एकदम अच्छे से करोगे तो आगे के सम्स जो हैं वो आपके ईजीली हो जाएंगे। ओके बेटा, थैंक यू।